ये दुर्भाग्य हमारा और हमारे देश का कि आज हाथ में आया हो दुख हमेशा जीवन पर रहेगा लड़ो लड़ूंगे पैन चल रही है लड़ने वाले और लड़ते रहेगी इंसाफ नहीं दिया समय ने देश का सर झुका दिया, दिया। बुधवारी संपूर्ण देशवासियांचं ज्या स्पर्धेकडे लक्ष लागलेलं ला ती म्हणजे ऑलिम्पिक स्पर्धा या स्पर्धेत भारतीय महिला कुस्तीपटू विनेश फोगाटनं कौतुकास्पद का कामगिरी करत अंतिम फेरीत धडक मारली त्यामुळे भारतीय आणि कुस्तीप्रेमी यांची खात्री झाली होती की पॅरिस ऑलिम्पिक स्पर्धेत कुस्तीसाठी भारताला पदक निश्चित मिळणार परंतु अंतिम फेरीआधीच सगळ्यांचीच घोर निराशा होईल असा निर्णय आला त्यामुळे कुस्ती चाहत्यांसह विनेश फोगाटला अंतिम लढतीआधी मोठा धक्का बसलाय शंभर ग्रॅम अधिक वजन असल्याच्या कारणामुळे विनेश फोगाट हिला पन्नास किलो वजनी गटातून अपात्र ठरवण्यात आलं अंतिम सामन्यात प्रवेश केल्यावर अपात्र ठरणारी ती पहिली खेळाडू ठरली आहे या निर्णयावर कोल्हापूरचे हिंद केसरी दिनानाथ सिंह यांनी काय प्रतिक्रिया दिलीय पहा खुँ दुर्भाग्य हमारा और हमारे देश का कि आज हाथ में आया हो मेडल चला गया ये दुख हमेशा जीवन भर रहेगा और ऐसा नहीं होना चाहिए था मगर हो गया तो परियोजन लक्ष्य जिला परियोजन इतने स्वतः पहलवान जास्ती जास्त स्वतः पहलवान या जवाबदार पहलवान हो खूब मेडल अनेक मेडल घेले पहलवान है देना तेना जवाबदारी समझते तेना कायदा कानून सगले समझते का नियम है सगे महित है पर भगवान ने जो लिख दिया वो तो मान्य करना पड़ेगा ना कि शायद वो ये खुशी भगवान के घर में मंजूर नहीं थी ये hmm. वेदना ये तो सारे देश को दे दिया शक्कर है बात गई बात गई रात गई बात ही खत्म हो गया तो तो कार्यक्रम आगे बढ़ गया ना गया hmm. लोकल मध्य कौन ऐकून घर ना तीते जा क्या स्पर्द दला कौन ऐकून गया ना ऐकून गया ना क्या बात ठीक है शक्य <laughs> नहीं कहीं तरी अपना कहीं तरी मना चाहिए पर नहीं मना ही खरा वाटत नहीं षड्यंत्र का कौन उसका है उसका दुश्मन किससे उसकी दुश्मनी है किससे उसकी नाराज़ी है कुछ नहीं बस जो हो गया उसको मान्य करना बहुत जरूरी है समझदारी उसी में है झाला गया मान्य करा बात गई ना मेडल आगे बढ़ गया ना क्या है

इंसाफ नहीं दिया समय ने देश का सर झुका दिया नहीं। तो आज देश बहुत खुश रहता हम तो बहुत खुश रहते देश खुश रहता लेकिन ऐसा नहीं हुआ ऑलिम्पिक स्पर्धेत अंतिम फेरीच्या आधी वजन अधिक असल्याकारणानं विनेश अपात्र ठरल्यावर देशभरातून प्रतिक्रिया उमटू लागल्यात तर पॅरिसमध्ये विनेश फोगाटची प्रकृती खालावली असून तिला रुग्णालयात दाखल करण्यात आलंय देशवासियांना विनेशकडून सुवर्ण पदकाची अपेक्षा होती परंतु शंभर ग्रॅम वजन अधिक भरल्यानं तिच्यासह भारतीयांचं हे स्वप्न भंगलंय लोकमत डॉट कॉमसाठी कोल्हापूरहून मी दुर्वादवी